योर नेम? My name is Vandana Singh. योर एजुकेशन कितना पढ़ी? His education is graduation. Yeah. या बन गया ना मीम, उड़ गया ना मजाक। इसलिए बोलते हैं भाई अंग्रेजी सीखना बहुत जरूरी है। अगर नहीं आता है तो अपने भाषा हिंदी में भोजपुरी में बात करो। एक तो साला ये पत्रकार बना रहता है गधा का लवड़ा, माइक लेके हेंगे या थुथना में सटाएगा, हम बोलने का लूर नहीं कहेगा योर एजुकेशन। रे एजुकेशन होता है कि एडुकेशन होता है? लेकिन भाई लड़की ने सही जवाब दिया है, बिल्कुल सही जवाब। क्या बोली है? सी एजुकेशन इज गार्जुजिएशन। रे लौड़े कौन डिग्री है रे? ये जबलपुर यूनिवर्सिटी के डिग्री है, झरला ही सबको मिलता है।